मेरा डे स्टार्ट होता है मेरे रुद्र की क्यूट सी स्माइल के साथ। बट आज रुद्र की थोड़ी हेल्थ ठीक नहीं थी, उसे थोड़ी सी कफ हो रही थी, इसलिए वो स्माइल नहीं कर रहा था। फिर उसके बाद मैंने रुद्र की मालिश करी, अच्छे से उसकी बैक मसाज करी। और अब रुद्र अपनी मसाज को लेके इतना एंजॉय करने लगा है, तो खेलते खेलते ही रुद्र को थोड़ी देर में नींद आ गई और रुद्र सो गया। बट रुद्र ने कपड़े नहीं पहने थे, तो मैंने रुद्र को आराम आराम से सोते हुए कपड़े पहनाए, ताकि उसकी नींद डिस्टर्ब ना हो और वो उठे भी ना। और आराम आराम से पहनाने के बाद मैंने सक्सेसफुली उसे पूरा अच्छे से रेडी कर दिया था और रुद्र की नींद भी ख़राब नहीं होने दी।